बेनी एक आम लड़का था, लेकिन एक दिन उसने अपनी सुपर पावर खोज ली। हर बार जब बेनी छींकता था, वह उड़ सकता था। एक दिन पार्क में खेलते समय बेनी ने एक बड़ी आँचू कही और हवा में उड़ गया। वह पेड़ों, घरों और यहाँ तक कि एक हैरान कबूतर के ऊपर से गुजरा। जैसे ही बेनी उड़ रहा था, उसने एक पेड़ में फंसी हुई बिल्ली को देखा। एक और शक्तिशाली आँचू के साथ बेनी ने बिल्ली को बचा लिया और उसे उसके आभारी मालिक को लौटा दिया। लोगों ने ताली बजाई और बेनी छींक सेवियर के नाम से प्रसिद्ध हो गया। इसके बाद जब भी बेनी छींकता था, वह उड़ जाता था और दिन बचाता था।